खीरा आपकी बॉडी को हाइड्रेट करने का काम करता है। खीरे के अंदर 95% पानी पाया जाता है और इसकी तासीर ठंडी होती है और इसी वजह से गर्मी में इसको इस्तेमाल करना बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है, क्योंकि इसको इस्तेमाल करने से एक तो आपकी बॉडी के अंदर पानी की कमी कभी नहीं होती है और दूसरा आपके ऊपर गर्मी का असर भी कम होता है, आपको लू नहीं लगती है, आपकी स्किन ड्राई नहीं होती है और आपकी बॉडी के अंदर जो टॉक्सिन्स होते हैं वो भी बॉडी से फ्लश आउट होते रहते हैं और बॉडी में एक ठंडक का एहसास आपको होता है। दूसरा बेनिफिट आपको मिलता है डाइजेशन के लिए। खीरे की तासीर ठंडी होती है और आयुर्वेदिक प्रिंसिपल्स के हिसाब से ये आपकी बॉडी के अंदर पित्त को शांत करता है और इसी वजह से आपके अंदर एसिडिटी की प्रॉब्लम नहीं होती है, गैस की प्रॉब्लम नहीं होती है, अपच की शिकायत आपको नहीं